बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना 3 स्टार यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। आज डेट है जी 31 मार्च 2021 और दिन है जी बुध का। तो मेरी इन तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स में अपने ख्यालात का इजहार भी हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो माशाल्लाह जी, मैं हूं अज़ीज़ का फार्म पे और सुबह की फीड डाली गई है और कुछ डाल रहे हैं, अभी सुबह सुबह के मनाज़र हैं। तो माशाल्लाह जी, मैं हूं इस वक्त मड वाले जानवर हैं जो हमारे पास अशोक भाई के 20 उनमें हूं इस वक्त, वो दिखा रहा हूं, आप देख रहे हैं। तो ये चेक करें जी, माशाल्लाह जानवर माशाल्लाह फीड खाने में बिज़ी हैं अभी। और ये नीचे भी माशाल्लाह बड़ा साफ़ सुथरा माहौल है, ये चेक करें जी माशाल्लाह। और ये देखें जी माशाल्लाह, आज पानी वाली टैंकी है, ये भी साफ़ करते हैं हम बाकायदगी से। हर 8 दिन बाद टैंकी साफ़ होती है पानी की, ताकि पानी ज़्यादा देर खड़ा रहे तो ये हरियाई सी आ जाती है काफ़ी ज़्यादा मकदार में, तो बाकाया कीड़ा मकोड़ा भी इसमें पैदा नहीं होता। तो ये देखें माशाल्लाह सफाई हो रही है, सफाई का ख़ास ख्याल रखा जाता है। ये पानी पाइप से बाहर निकल रहा है आज ये इधर। तो माशाल्लाह जी बेहतरीन है जी, अल्लाह ताला का करम है, अल्लाह ताला का एहसान है, सब कुछ ठीक ठाक है, शुक्र है जी, अल्लाह ताला की रहमतें हैं। तो आज मैं आप लोगों से, दोस्तों से, अपने से ये बात शेयर करना चाहता हूँ कि अभी तकरीबन 10 से 15 दिन के लिए अभी हमने जानवर जो नए लेने हैं वो स्टॉप कर दिए हैं। अभी 2021 या 22 का या कोई भी बछड़ी वगैरह हम नहीं लेंगे। उसकी वजह यह है कि हमारा जो एरिया है इधर मुँह खुर की आई हुई है, वबा बीमारी आई हुई है। तो जिसकी वजह से आप 15 दिन 20 दिन, कम अज़ कम 15-20 दिन है ना डिले करें, ताकि वबा का जो सीज़न है वो ख़त्म हो और उसके बाद हम अपने शहर में इंशाअल्लाह ताला नए 2021 और 22 के जानवरों की बुकिंग जारी करेंगे और जानवरों की आमद शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह। तो मेरा उन तमाम दोस्तों से भी रिक्वेस्ट है जिनके पास घरों में भी जानवर हैं कि वो भी अपने जानवरों की देखभाल करें, उनका हिफाजती जो तदाबीर हैं उनको अपनाएं और वैक्सीन वगैरह करवाएं ताकि जानवर में उनके महफूज रहें। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अज़ीज़ कर फार्म पे चौड़े मार की, मुँह खुर की ये वैक्सीन हुई है और बाकायदा सरकारी हॉस्पिटल के मुताबिक जो शेड्यूल होता है, जो भी वैक्सीन होती है वो हम करवाते हैं, चाहे हमें हॉस्पिटल सरकारी से मिले या प्राइवेट लेनी पड़े। तो वैक्सीनेशन के बारे में ख़ास ख्याल रखा जाता है। तो अभी मैं आपको लेकर चलता हूँ जी जो हमारे पास वनडे वाले जानवर उधर, बाकी जो एक हम ये सिस्टम भी कर रहे हैं वो भी आपको चेक करवा दूँ। ये हम जानवरों को छाँव में बांधने के लिए, क्योंकि अब मौसम चेंज हो गया है, पहले कुछ बारिशों का था, मौसम ठंडा था, पहले सर्दी थी, तो अभी मौसम आ रहा है कि जानवरों को छाँव के अंदर करें। तो हमने ये सिस्टम बनाया है जानवरों को छाँव में बांधने के लिए। नीचे टायर गार्ड है, ये साथ इसके हमने लोहे का पाइप है 1.5 इंच का, उसके साथ कुंडे वेल्ड करवाए हुए हैं और यूँ लगा दिया। ये देखें माशाल्लाह, इधर हमारे तकरीबन 30 जानवर आ जाएंगे, 25-30 जानवर इधर आ जाएंगे और इधर भी हम इधर लगाएंगे एक लाइन, ये इधर आ जाएगी और एक लाइन हमारी जो वो इधर आ जाएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जितने भी हमारे पास तकरीबन 90 से 100 जानवर की जो कैपेसिटी है छाँव में बांधने की वो बन जाएगी। तो हमारे वनडे वाले जानवर इजी से, बड़े आसानी से इधर आ सकते हैं छाँव में और गर्मी उनकी अच्छी गुजरेगी। अगर ज़रूरत महसूस हुई तो हम ऊपर सोलर के जो फ़ैन होते हैं, पंखे, वो लगा देंगे। तो इंशाअल्लाह ताला बड़ा बेहतरीन मौसम गुजरेगा। इसके बाद हम इनको नहलाने वाला भी सिस्टम साथ शुरू करेंगे, नहलाएंगे और जानवरों को बाकायदा खरखरा सफाई का ख़ास ख्याल रखा जाएगा। तो जानवरों की फीड के बारे में भी माशाल्लाह हाँ आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं कि 4 किलो हम दे रहे हैं वंडा शंडा, और जो उनके हैं नमक शमक मसाला जात बांधने का यही फ़ायदा है कि जब भी माशाल्लाह किसी देखे हैं कि कोई जानवर नहीं खा रहा है सही से, उसको हम मसाला देते हैं, उसको उस हिसाब से डील करते हैं ताकि वो जल्द अज जल्द फिट फाट हो जाए। लेकिन अल्लाह ताला का करम है जी। तो माशाल्लाह सफाई का भी ख़ास ख्याल है, ये चेक करें जी शेड के अंदर भी। तो बाकी भी सारा माशाल्लाह VIP साहब है। बाकी ऑटोमेटिक सिस्टम भी चल रहा है हमारे जो जानवर हैं, ताकि उनको पानी की कमी महसूस ना हो। तो ये चेक करें जी माशाल्लाह, ये चल रहा है, यूँ ही पानी आगे फुल होगा,
लेवल पे आएगा तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। तो ये मुंह खुर की वैक्सीन भी करवाएं साथ साथ दोस्त जिनके पास जानवर हैं। और बाकी के जो दोस्त हैं उनसे भी रिक्वेस्ट की जाती है कि वो कोरोना वायरस आजकल बड़ी शिद्दत इख्तियार कर रहा है पाकिस्तान में, तो काफ़ी केसेस आ रहे हैं सामने। तो काइंडली आप अपना ख्याल रखें, रश वाली जगहों पे जाने से गुरेज करें। तो इसके अलावा ग्लव्स और मास्क का इस्तेमाल करें और सैनिटाइज़र से हाथ भी धोएं। सबसे बढ़ के सेहत है जी, चाहे वो इंसान की हो या जानवर की। तो भी कोविड-19 की जो SOP है गवर्नमेंट ने जारी की, वो हमारे ही फ़ायदे के लिए है। काइंडली उस पर अपनाएं, मास्क लाजमी लगाएं और घरों से बगैर किसी काम के निकलने से गुरेज करें जी। ये चेक करें माशाल्लाह जानवर, ये जी ब्राह्मण आ गया अली भाई का, माशाल्लाह नया आया है बछड़ा। और ये आ गया जी अतीक साहब का, माशाल्लाह जी 41 नंबर है। और ये आ गया जी 60-61, फीड खा रहे हैं माशाल्लाह। पानी शानी इनके पास 24 घंटे इधर अवेलेबल रहता है। ये चेक करें जी माशाल्लाह, इनके जो ड्रिंकर हैं वो फिल हैं। और ये आ गया जी मुनीर साहब हैं तुर्की से, माशाल्लाह ये उनका है जी। और ये आ गया जी मुनीर भाई का दूसरा बैल, ये 55 नंबर है जी, मुनीर भाई तुर्की से। ये जी इसका टैग गिरा हुआ है, इसका टैग भी देख के लगाएंगे। और ये आ गया जी 14 नंबर, तो ये यामिन भाई का है। ये 87 नंबर आ गया स्विंग का सुल्तान। और ये शहजाद साहब का, माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन है जानवर, बड़ी ग्रोथ कर रहा है। और ये अजीज़ कर फार्म का अपना बैल आ गया, ये जो ह्यूमन है, ये 49 नंबर आ गया जी। और ये आ गया जी इब्राहिम साहब हैं, 33 नंबर है माशाल्लाह उनका बैल। और ये आ गया इब्राहिम साहब का दूसरा बैल 58 नंबर, ये 58 नंबर आ गया जी। और ये डॉक्टर फरीद साहब हैं, माशाल्लाह हमारे दोस्त हैं हैदराबाद से, ये उनका है जी। और ये इब्राहिम साहब का आ गया जी, ये है जी 16/4/84। ये देखें माशाल्लाह पानी पी रहा है जानवर ड्रिंकर से, अभी वंडा शंडा खा रहे हैं, साथ साथ पानी भी पी रहे हैं। ये देखें माशाल्लाह, जैसे ये पानी इधर पिएगा पानी वहाँ से टैंकी से और आ जाएगा। और पानी का लेवल इधर ये फुल बटा फुल रहेंगी। ये जी माशाल्लाह साथ यामिन भाई आ गया 12 नंबर, यामिन भाई का है ये। और ये आ गया जी शहजाद साहब का है, माशाल्लाह कराची से हमारे दोस्त हैं, ये उनका है 17 नंबर। और ये 75 नंबर आ गया उनका साथ। और ये आ गया जी 100, ये जी आसम समदानी साहब हैं हमारे दोस्त कराची से, माशाल्लाह ये उनके नए बैल आए हैं। ये पहले शेड से बाहर बंधे हुए थे, इनकी वैक्सीन की है, इनका वेट शीट किया है, इसका सारा प्रोटोकॉल मुकम्मल, इनको चीचड़ों की जो वैक्सीन होती है वो करते हैं। सारी वैक्सीनेशन के बाद वेट प्रोटोकॉल तमाम देने के बाद इसको आज हमने इधर शेड में शिफ्ट किया है। 2 आसम समदानी साहब के, एक ये हैं जी, और एक ये वाइट वाला भी माशाल्लाह आसम समदानी साहब का है इसको। और एक यामिन भाई का भी नया बछड़ा आया है। तो ये माशाल्लाह जी इनको आज हमने प्रोटोकॉल तमाम इनके क्लियर करने के बाद इनको इधर शिफ्ट कर दिया है शेड के अंदर दूसरे 8 जानवरों के साथ। ये जी माशाल्लाह। और ये आ गया जी अशरफ साहब के हैं जी 148 और 149। और 2 सामने खड़े हैं 50 और 47। ये जी माशाल्लाह, ये जी आ गया 47 नंबर और वो आ गया जी 50 नंबर। ये साथ खड़ा है इसके। ये 4 बछड़े जो हैं वो माशाल्लाह जी अशरफ साहब के हैं। और ये जुनेद साहब हैं जी हमारे दोस्त कराची से, ये भी माशाल्लाह उनका है। और ये फ़र्क साहब हैं 37 नंबर, हीरा नाम है इसका, ये हो गया। और ये 63 नंबर है जी माशाल्लाह। ये सब 40 से माशाल्लाह इधर आया है और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें निखार आ रहा है दिन ब दिन, बेहतरी की तरफ गामज़न है। और ये आ गया जी आसम समदानी साहब का जो पहला बाल है 76 नंबर। ये जी माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत शाइनिंग है, इसमें चमकता है अब।
और पानी पी रहा है ड्रिंकर से, ऑटोमेटिक से। और ये आ गया जी माशाल्लाह हमारे पास 129 नंबर यामिन भाई का। और ये आ गया जी हमारे पास दिलबर न्याजी साहब हैं, 116 नंबर बैल है इनका माशाल्लाह। ये चेक करें जी, टेढ़ा सा खड़ा है। और ये आ गया जी इब्राहिम साहब का साथ 69 69 नंबर माशाल्लाह। ये कद बना रहा है अपना, ऊंचा हो रहा है, लंबा हो रहा है, बड़ा बेहतरीन है। और अब मोटा भी होना शुरू हो रहा है आस्ता आस्ता माशाल्लाह, बड़ा बेहतर हो रहा है पहले से। इसकी कंडीशन जो है बहुत बेहतर हो गई है। और ये आ गया जी 9 नंबर, ये भी यामिन भाई का है। और ये आ गया जी आसफ़ भाई इस्लामाबाद से हैं हमारे दोस्त, ये 119 नंबर है जी माशाल्लाह। ये उनका बैल 119 नंबर। और ये आ गया जी 13 नंबर यामिन भाई का माशाल्लाह जी। और ये आ गया जी असवद डॉक्टर मुजतबा साहब हैं माशाल्लाह, शिकागो से हमारे दोस्त, ये उनका है। और ये आ गया जी 59 नंबर 69, ये जी माशाल्लाह कराची से हमारे दोस्त हैं, ये भी उनका है। और ये है जी पेशावर ज़ल्मी अब्दुल लतीफ़ खटक साहब हैं जी, पेशावर से हमारे दोस्त माशाल्लाह। चेक करें, बेल वाला, मोटा, ताज़ा, गोल मटोल है। और ये आ गया जी नुमान भाई का गुलक 1 है ये माशाल्लाह। और ये यामिन भाई का 10 नंबर आ गया बैल। अल्लाह ताला तंदुरुस्ती दे जी। वैक्सीन आजकल आ रही है इधर, दूसरा वैक्सीन के लिया, वबा फैली हुई है मुँह खुर की, तो काइंडली अल्लाह ताला बचाए जी हमारे तमाम जानवरों को। और बाकी जिन दोस्तों के पास जानवर हैं घरों में या फार्मों में, उनको भी बचाए अल्लाह ताला तंदुरुस्ती रखे जी। और ये आ गया 135 नंबर गुलक नुमान भाई कराची से, गुलक 2 है ये। और ये जी यामिन भाई अली भाई का है जी माशाल्लाह। नया बछड़ा जो आया था ये दूसरी तरफ था, पहले शर्ट से बाहर, तो आज इसको हमने चीचड़ों की दवाई, वैक्सीनेशन, मुँह खुर की, चौड़े मार की, वज़न और जो भी प्रोटोकॉल होते हैं वो सारे करने के बाद इसको हमने इधर वापस जानवरों में ला के शेड के अंदर बांध दिया है। और ये आ गया जी 114 नंबर। और ये आ गया जी लियाकत साहब हैं मस्कत से माशाल्लाह, ये उनका है। और ये आ गया जी एक 81 है अपना 71 नंबर, ये 71 नंबर है। और ये आ गया जी मिज़ान 86 नंबर। और ये जी राजा अब्दुल जब्बार साहब माशाल्लाह जी, ये उनका बछड़ा था जो पहले सब चारे पे 61 नंबर, इसको हमने शिफ्ट कर दिया है वनडे में, इधर लेके आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। बहुत अच्छा फ़ैसला है उनका। और मैं यकीन से कहता हूं कि अब इसकी कंडीशन देख लें और ठीक 1 महीने के बाद इसकी कंडीशन चेक करना। जो इसके बाल ऐसे हैं ये ऐसे नहीं होंगे, ये बिल्कुल जैसे कंघी होती है वैसे और शाइनिंग वाले होंगे। तो अभी जो इसके गुजले मुजले हैं ये ख़त्म हो जाएंगे, बाल चेंज हो जाएंगे, शाइनिंग आ जाएगी जिसम में, बाकी कद बुत और वज़न भी बढ़ाएगा। बड़ा खूबसूरत बैल है नस्ली। तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा फ़ैसला किया उन्होंने और ठीक वक्त पे किया है। तो बाकी जो दोस्त हैं सब चारे वाले, उनसे भी रिक्वेस्ट है कि वो भी ज़रा सोचें अपने जानवरों के बारे में माशाल्लाह। तो उधर भी माशाल्लाह है तो ठीक, लेकिन वनडे पे तो फिर वंडा है, वनडे की क्या बात है जी। ये चेक करें जी माशाल्लाह, ये है जी 30 नंबर इब्राहिम साहब का, 30 नहीं ये है जी 11 नंबर है, ये जी 11 नंबर बैल है, 30 नंबर दूसरा है। ये जी माशाल्लाह जी 11 नंबर बैल यामिन भाई का। ये अजीज़ का फार्म का अपना बैल आ गया जी। ये 81 नंबर है जी। और ये आ गया जी 86 नंबर, ये है 86 नंबर मिज़ान कराची से माशाल्लाह जी। बड़ा बैल बन गया खूबसूरत। और ये आ गया जी, और ये है जी 61 नंबर माशाल्लाह, बड़ी प्यारी शाइनिंग है इसमें। और ये है जी 86 नंबर मिज़ान। और ये है जी हारिस साहब स्वीडन से हमारे दोस्त माशाल्लाह, ये उनका बैल है जी 8 नंबर।
ये चेक करें जी माशाल्लाह। और ये आ गया जी 48 नंबर। ये भी यामीन भाई का है जी। और सेम कलर आ गया ये वाला, ये 13 नंबर है। ये भी यामीन भाई का जी माशाल्लाह। ये सेम कलर के सेम काद काठ वाले हमारे पास कुछ 4-5 बछड़े ये वाले हैं। और कुछ हैं हमारे पास चोलस्तानी सफ़ेद मक्खी चीने जो हैं ब्लैक छोटे छोटे डब वाले, वो भी हमारे पास 5-7 हैं सेम कलर में और सेम ही तकरीबन उनकी कंडीशन है। और कुछ 4-5 हमारे पास जो जानवर हैं वो रेड कलर में हैं, जिनकी यानी कि कद काठ और शक्ल सूरत एक जैसी है। उनका थोड़ा सा डाउट हो जाता है कभी कभी। ये है जी 130 नंबर। ये भी यामीन भाई का है जी माशाल्लाह। और ये आ गया जी मसरूर साहब कराची से हमारे दोस्त, ये उनका बैल है जी माशाल्लाह, बैठा हुआ है खा पी के भी। और ये है जी 57 नंबर इब्राहिम साहब। और उसके साथ ये फिर आ गया जी इब्राहिम साहब का 52। ये माशाल्लाह बैठ गया पेट भर के। अभी फीड शीड डालने के बाद जानवरों को पानी पिलाएंगे और एक मरतबा फिर इनको दोपहर को 2 बजे पानी पिलाएंगे, फिर शाम को 4 बजे 4:30 बजे फीड डालने के बाद मगरिब टाइम पानी पिलाएंगे। और एक मरतबा इनको जो पानी है वो हम इशा के वक्त पिलाएंगे। 3 से 4 मरतबा हम पानी पिलाते हैं जो बांधे हुए हैं हमारे जानवर। ये जी 146 नंबर तुर्की से हैं हमारे दोस्त अदनान साहब। और ये जी 51 नंबर ये रिजवान साहब हैं जी हमारे दोस्त मुल्तान से। माशाल्लाह रिजवान साहब चेक करें माशाल्लाह अपने बैल को अभी तो माशाल्लाह जी बड़ी प्यारी है। अब तो एक भी बाल पहले जैसा नहीं रहा इसके जिस्म के ऊपर, सारे टोटल चेंज हो गए हैं और बिल्कुल शाइनिंग वाले कंगी जैसे की होती है वैसे हैं, बिल्कुल सीधे बाल। और बड़ा बेहतरीन है जी, गोल मटोल भी हो रहा है, ये चेक करें जी। और माशाल्लाह ग्रोथ भी बहुत अच्छी है इसकी। और ये आ गया जी 18 नंबर, ये सालब है, ये भी अजीज़ का फार्म का है जी। और ये आ गया जी एहसान जवेद साहब हमारे दोस्त हैं जी मुल्तान से, ये उनका है। और ये है जी इब्राहिम साहब का, बिल्कुल सेम कंडीशन। ये इब्राहिम साहब का है जी 30 नंबर। और ये आ गया जी यामीन भाई का ब्राह्मण, ये ब्राह्मण है जी। और ये आ गया 21 नंबर यामीन भाई। तो अभी मैं आपको लेकर चलता हूँ जी सब चारे वाले जानवरों में। ये जी दरख्त लगाए हैं जी, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इनको भी कामयाब करे। ये कोनोकार्पस है ताकि हमें जल्दी से ये बड़े हो जाएं और जानवरों की रेंज से ऊपर हो जाएं। बड़े लेके लगाए हैं, जितने बड़े हमें मिल सके इधर से लिए हैं हमने। तो अल्लाह ताला करम करे जी, परवान चढ़ाए। काफ़ी पौधे लगाए हैं, ये देखें जी, ये माशाल्लाह पत्ते नए निकाल लिए हैं, अभी हरे हैं ये माशाल्लाह, जड़ गए हैं इधर। बाकी बस थोड़ा सा डर रहता है इनका कि जानवर वगैरह कोई ना इनको तोड़ ना दे। 2-3 तोड़े भी हैं इन्होंने। तो ये जी हमारे माशाल्लाह सब चारे वाले जानवर आ गए। ये देखें जी माशाल्लाह बड़े खूबसूरत हैं। इसमें 2021 वाले भी हैं, ये जो छोटे हैं ये 2022 के हैं, ये भी 2022 का है, ये यामीन भाई के हैं जी। तो कुछ हमारे पास 2021 के हैं, थोड़े से रह गए हैं 2021 वाले जो अभी सब चारे पे हैं। जो हैं वो भी माशाल्लाह अभी आस्ता आस्ता लेके जा रहे हैं उनको दोस्त जो हैं वो अपना वनडे के ऊपर। तो माशाल्लाह जी बड़ा बेहतरीन है। ये चेक करें, ये 56 नंबर बैल है, 56 है आई थिंक। और ये आ गया जी अजवा, ये है जी अजवा, माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन इसका वज़न किया है आज हमने, तो बड़ा बेहतरीन है, 300 से अबव ही है ये। तो ये सब चारे पीस का कमाल है, जब ये वनडे पे जाएगा तो अल्हम्दुलिल्लाह कैसे क्या बन जाएगा। ये 113 नंबर है, ये भी माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत और बनने वाला बैल है। अगर माशाल्लाह ठीक है इधर भी। तो ये आ गया 125 नंबर। और ये बाकी ये सामने जो खड़ा है ये 112 नंबर है, ये 112, ये आमर ख़ान का है जी पेशावर से। ये 112 और 125 दोनों सेम बराबर खड़े हैं और खा रहे हैं अभी माशाल्लाह, फीड शीड डाल दी है।
ये चेक करें। तो जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे भी रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स में अपने ख्यालात का इजहार हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो इंशाल्लाह ताला सुबह मिलेंगे कि नई वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी ख़ास ख्याल रखिएगा। तो माशाल्लाह जी, ये है जी, ये आसफ़ साहब हैं जी, ये उनका बैल है। उन्होंने स्पेशल कमेंट्स में बताया था कि 68 और 73 नंबर को चेक करवाना है वीडियो में। तो ये जी माशाल्लाह उनका सब चारे वाला जानवर। तो आसफ़ भाई, ये आपका बैल है, माशाल्लाह बेहतरीन है। अगर हो सके तो इसको वनडे के ऊपर कर देंगे तो इसके माशाल्लाह आउट क्लास रिज़ल्ट आ जाएंगे। तो बनने वाला है, झालर नाफ ठीक है इसकी, बाकी हैवी वेट है। तो जैसे आप मुनासिब समझें। तो जी इंशाल्लाह ताला सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।